हेलो गाइस, ये चंबा की बारिश दिखाते हैं आपको, खतरनाक वाली। और आज का ब्लॉग जो है इसको छोड़ने के चक्कर में मैं भी गई हूँ। बाकी बाहर में से दिखाते हैं। ये देखो गाइस, ये सामने देखो, जिसको ब्रेड पकौड़े खाने हैं ना, मौसम का आनंद लेने आ सकता है। ये देखो खतरनाक बारिश चंबा इस टुकू को छोड़ने के चक्कर में। हाँ, भीग चुके हैं आज हम। मैं बोलूंगी कि ये तो चंबा का युद्ध है। बारिश खतरनाक वाली बारिश लग गई है चंबा में। बाकी अभी ले लिया मैंने टुकड़े, चलते हैं यहाँ से। बस इसी को लेने के लिए रुके हम यहाँ पे 2 मिनट, और इतने में यहाँ खतरनाक वाली बारिश लग गई। चल टुकू भागेगी तो बारिश में। रुक रुक रुक, ये देखो भाई, ये है स्वर्ग, खतरनाक वाला। अब मिलेंगे आपको सीधे घर में। आंटी जी यहाँ पे हंस रही है। तो गाइस, ये है बस चम्बा की खतरनाक वाली बारिश लग गई है। हालांकि हमारी गाड़ी लग रखी है सामने, ये जीजू को आ जाएंगे। बाकी यहाँ पे टुकू की हालत खतरनाक, और पूरा बैग गिला। बड़ा खास बात ये है कि तिलक नहीं बेटा। ये देखो, ये वो यहाँ से भी गाड़ी, यहाँ से भी गाड़ी। अब जाएंगे बैग, ऊपर से तिलक दिखा जाम। और ये खतरनाक मौसम बारिश चंबा का। ये यहाँ शंकर जी बता रहे हैं गाड़ी कैसे कैसे निकालनी। हाल हो गए हमारे, देखो पूरा पानी पानी पानी। मजा आ गया। अच्छा ना, मौसी ना खुदरा कुरकुरे वगैरह लेने जा रहे थे। हमने तो आपको शेयर कर दी। नमः पार्वती पतये हरे हरे शंभो शिव शंभो। नमः पार्वती पतये हरे हरे महादेव शिव शंभो। सो गाइस, बड़ी मुश्किल से यहाँ पे जीजू ने बैठा ही दिया आखिरकार गाड़ी पे। और ये देखो पीछे टुक्कू भाई सबको गोदी में बैठा रखा है। बाहर बारिश बहुत खतरनाक। और ये पहुँच गए हम टुक्कू के गांव में। गाइस पहुंच गए टुक्कू अपने घर, तो चलते हैं। बड़ी मुश्किल से एक गाड़ी मिली थी। ये बच्चे देखो, टुक्कू के दोस्त स्कूल से आ रहे हैं, टुक्कू नानी गांव से आ रहे हैं। कैसे लग रहा है तेरे को? मजा आ रहा है? अरे सामने जीजू और गाइस दीदी लगी है। खुशी देखो भाई, एक दिन रहने के लिए आई हूँ मैं, और इसने मेरे को जबरदस्त है। चल चल अभी पहुंच गए। ऐसे हम पहुंच गए। और ये हमारा छोटू सा मास्टर, ये शशांक का भाई है छोटा। देखो दोनों की सेम शक्ल है। दीदी की याद आ गई इसको। ये हम नहीं रह रहा हूँ गाइस, अभी पूरे भीगे हैं। पहले कपड़े चेंज करते हैं, फिर मिलते हैं आपको। तब तक लिए बाय। ये देखो भाग रहा है ये दुकान में। इसकी दुकान में जाने की जीत पता पीछे देख रहा है मुड़ के, ताकि मैं भी इसके साथ आऊँ। भाग गया मार खाएगा अपन पापा की। भाई तो भाग गया। दूसरा ये इधर का लैब, इधर का लो, ओ इधर का लो। इसकी मम्मी जा रखी है सांग को पकड़ने। इसका नाम है श्रेयांश। तू आगे भागी, तुम पकड़। और गाइस, मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहती हूँ, वो है टुक्कू पहाड़ी के नाम से ना मैंने भी वीडियोस देखना, और सब्सक्राइब भी करना। एक बार फिर से नाम सुन लो, टुक्कू पहाड़ी। और उस पे ना है कृष्ण भगवान की फ़ोटो लगी होगी। हाय बाय।
गाइस बड़ी मुश्किल से इसको पकड़ के लेके आ गए। चल लोगों के साथ गए मेरे। दिखाते हैं आपको ऊपर छत। तो चलते हैं अभी। तो गाइस ये रहा हमारे सामने आम का पेड़। देखो इस पे बहुत सारे आम लग रखे हैं। और अगर हम साइड में देखेंगे तो हमारी है छत। वो रही मेरी दोस्त जिसने वाइट कलर की टी शर्ट पहनी है, वो उसका नाम भी टुक्कू है, मेरा नाम भी टुक्कू है। पूरा गार्डन जो कि बहुत बड़ा है। पूरा वहाँ भी है, वहाँ भी था बट वहाँ पे हमारा घर बन चुका है। सामने लोग कर रहे हैं अपना काम। कैसे दिखा रही गाइस मैंने बना रखे थे मिट्टी के गणेश जी और भी बहुत सारी चीजें दिखाती हूँ। माता और उनका शेर है, ये मैंने बना रखा है। मैंने शिवलिंग बना रखी, बहुत मेहनत से बनाई है यार। ये इसको उठाया भी नहीं जा रहा, इतनी बड़ी है ये। तो वो रही हमारी भैंस कुमकुम। ये मधुरी कुमकुम ऐसे जबड़ो काम तो करने पड़ दो। काम भी जरूर है बहुत। तो देखो तब गया हमारी तक वही रोपाई बस पर देवती की लाश सबसे लाश देर तक तो छोड़ी नहीं। तो बोली तो जान दी नहीं जान बस है ना वही ना तो आप बात बोले चलो चलो ये है भवानी माता का गेट। और फिर ना वहाँ सामने से मैं आपको अपनी पूरी भवानी भी दिखाऊंगी, माता का मंदिर दिखाऊंगी मैं वहाँ की जगह। तो गाइस ये है चंबा, आप देख सकते हैं। तो गाइस हमारा गांव बहुत बड़ा है, बस अभी ना पेड़ों के बीच से दिखाई नहीं दे रहा है। अब यहाँ चलो अब आपको सामने हमारा मंदिर, भवानी मंदिर का। तो वह बिल्ले दूरी और सामने मेरा नटखट भाई और मेरी माता श्री। तो गाइस मुझे बहुत ज़्यादा याद आ रही है जिनकी मौसी यशिका नानी और भी बहुत ही ज़्यादा भटकोटी की याद आ रही है। उनके ज़माने का तो अच्छा लगता है। कितनी चॉकलेट खाएगा ये? यस मेरे को भगा रहा है, खुद हाथ पकड़ रहा है। लड़की के साथ चलूंगी अपनी मौसी के साथ चल देव ये देख मैं बड़ी बच्ची के साथ हूँ तो कहाँ के देख मैं मासी के साथ मैं लड़की का इसनो है ना मैं इच्छी मेरी इच्छी में के भंडार गाँव शूटा भंडार गाँव तक आजा कहेगी। मुझे हिमालय पर्वत देखना है। मैं गाइस नागनी, यहाँ से मेरे पापा हमेशा सामान लाते हैं, वहीं से लाते हैं मेरे पापा, क्योंकि मेरे पापा दुकानदार है। इस हमारे जो गांव के खेत हैं वो बहुत ही शानदार है। तो हम भी कभी अब लगाएंगे, क्योंकि हमारा भी तो इतना बड़ा खेत है, हम उस पर भी लगाएंगे कभी और आने के लिए। तो गाइस ये है मेरा भाई जिसकी मस्ती, बेचारी मेरी माँ अभी को दूर लगा के आई और अब भी थका ली भगे भगे।
हमारा बेंच, बैठो यहाँ पे। बुला जाओ मौसी, रह जाओ। बैठो बैठो। स्वागत है आपका हमारे गांव में। ये है देवरी और तल्ली। वो ना वहाँ पे सरकारी यहाँ है हमारा प्राइमरी स्कूल, यहाँ पे की हमारा सुशांत भी आंगनबाड़ी। हाँ, और ये है इससे थोड़ा आगे मेरा स्कूल स्नो का स्कूल। माता श्री का पहले बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत याद आ रही। तो क्या कर सकते हैं, मेरे को ये सब परिवर्तन याद आ रही बहुत है। जरूरी है। मेरे को अंगा की याद आ रही है यार। अंग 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 अंग। क्या क्या तब लाती मैं 5 तारीख को फिर फिर मौसी से आई नहीं इधर। जब वो घर आया ना, मैं सबकी ये बोल के मैंने 5 तारीख को फिर भगेगा वापस नानी गाँव। देख फिर मौसी क्या बोल रही है तेरे को, मौसी क्या बोल रही है देख तो। जय गणेश सुना दे बस। ब्लॉग पसंद आया तो कमेंट करो, सब्सक्राइब करो, लाइक करो, मत भूलना शेयर। यस में तो देख रहे हो, आज मैंने अपनी मौसी से लेके छोड़ी अपना गाँव। अब चाहे कोई कुछ भी बोले, मैं 1-2 दिन तो रख लूँ। हाँ, देखो टमाकी बैठी। मैं छोड़ूंगी नहीं मौसी को। लग रहा है मैं आज अपनी मम्मी भी नहीं पाया तो बड़ी खुदली था मैं यूं की लगी। यूं के वाली लगी नानी लगी। मैं तो फिर मम्मा को नानी को चल बुलाई की क्या तो वही पढ़ लगा बेसी कम काना कर जाए स्कूल और जब वक्त भी गए चैन। तो हेलो गाइस, तो मैं घर आप सबको तो पता ही होगा। और वो है मेरा छोटा भाई बीच फैन का। मेरी जान धक्का मत देना आई बार। स्वागत है आप। स्कूल नहीं गई। स्कूल जाना था और मेरे बेटे नहीं गई स्कूल। मेरे को बोल क्यों नहीं गई दीदी स्कूल? मैं ना आज नानी गांव से आई थी तो मैं नहीं गई। अब सुबह मैं आज ही आई हूँ, आज कैसे जाऊंगी यार? मैं फिर हाथ से नहीं जाती हूँ। आपको पता है अच्छा नहीं लग रहा है दीदी, आपको पता है मुझे स्कूल में ना खिला लेते। क्या पढ़ाई हुई ना आज? हाँ। कितने बच्चे आ रखे थे? 1000। 1000 कितने बच्चे? वहाँ पे सब बच्चे उधर एडमिशन ले लेते। हाँ, तब 1000 बच्चे। ये बोलो गाइस, मेरा वो मेरा छोटा एक भूला है, उसका नाम श्रेयांश है। मैंने खा रहा क्यों खोल दे आपने। अरे दीदी का है बच्चा, दीदी का है। दे दे वो खेल लेगा उससे। आयो तो क्या हुआ, पहले दे दे उसको खेल। नहीं है ससांग दूसरा तेज पर नीचे। अरे तो गाइस, ये हमारी पूरी पलटन। ये है मेरा बड़ा भुल्ला शशांक। ये है मेरा उससे छोटा भुल्ला मीडियम भुल्ला आयांश। ये है मेरा 3rd नंबर वाला भुल्ला सबसे छोटा श्रेयांश। और मैं हूँ इन सब की दीदी, एक लौती लड़की। मुझे यहाँ देखो, इसलिए आ गया अकेला और मेरा छोटा भाई मुझे लट्ठी से मार रहा है। ना बस बंच केला खा लो। सबकी है ये, हम सबकी मैडम है माता श्री बैठ चुकी है। ये मेंदड़ी उसको केला खिला दो। अरे और देखिए ये उठाने लग गया।
भाई दीदी के साथ खेलना इतना बड़ा हो गया ये तो मेरे को भी ये है ये खिलौना, ये स्पेस वाला खिलौना है ये। इसके अंदर हम क्ले भर के ना इस क्ले को वो दादी भी आ चुकी है हमारे साथ। ये रही हमारी दादी। मेरा गाँव बदल गया। क्या क्या हो गया ये? मेरी चोली बुल्लू पे, बुल्लू की चोली मेरे पे। और आयु आज स्कूल में क्या क्या हो फिर से बता। फिर से आज आज हमको बहुत मजा है। क्या क्या हुआ? क्योंकि हमने खेला और ड्राइंग काम करा। कि क्या वे साफ साफ बताओ। मैं हाँ ड्राइंग हुई और हमने खेला और हम पढ़ाई कर रहे थे और ड्राइंग भी बोल रहा था तो खिलाने खेलना के लिए तो मेरे बारे में क्या बोला? आपके बारे में हाँ इसनु की तरह फिर मैंने बोला कि वो नानी को है तो कि मेरी याद आई। हाँ। कतरा दीदी हाँ। देबू मुझे आपको मार रहा है। आज ऐसा मुझे नहीं पता पीछे से मार रहा है। देबू वाला है आपको पीछे से। मैं पढ़ाई कर रहा हूँ। मैं एप्पल काम मिल रखा है भाई। क्या लगा मोंकी एप्पल खा रहा है, बंदर एप्पल खा रहा है। आयु कितना आता है आपको? मुझे तीन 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 सब चार। क्या क्या आता है उनमें? तीन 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 के बाद और मैं यहाँ कर रही हूँ बुनाई। मैं बहुत पतली बुनाई कर रही हूँ। पिंकी मौस हाय गाइस, हमारे यहाँ चूल्हे पे रोटी, चूल्हे की रोटी बहुत स्वादिष्ट होती है। और हाँ, ये हमारा देसी चूल्हा है। गांव में चूल्हे की शुद्ध प्राकृतिक ढंग से पकी हुई रोटियां खाओ, सेहत बनाओ। किस किस को खानी है चूल्हे की रोटी? आ जाओ। इधर आ इधर आ इधर आ। ये साज तब मैं देना। हाँ पढ़ जा तुम। और हमारे यहाँ आज बनी पंचाई पनीर। क्या नहीं खुशी में पर मौसी तो खाती हूँ। बन गया। तो सभी को हर हर महादेव। ब्लॉग पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलेंगे नए ब्लॉग में, तब तक सभी के लिए जय श्री राम, हर हर महादेव। सौंप दिया सब जीवन तुम्हारे हाथों में है, जीत तुम्हारे हाथों में है, हार तुम्हारे हाथों में। मैं हूँ नर तुम हो नारायण, मैं हूँ संसार के हाथों में, संसार तुम्हारे हाथों में। जय शिव शंकर।